ब्लूटूथ स्पीकर है, सब इसके अंदर मौजूद है। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर एम्पलीफायर भी इसका लगा हुआ है। और ये रिपेयरिंग के लिए मेरे पास आया है। इसका जो साउंड है, ये साउंड बिल्कुल ख़राब आ रहा है, साफ साउंड नहीं आ रहा है। तो चलिए देखते हैं कि ये जो साउंड बार है, इसके अंदर क्या प्रॉब्लम निकलता है और हम इसको कैसे सॉल्व करते हैं। और ये इसके अंदर जो साउंड आता है, बहुत ही बढ़िया और अच्छा साउंड आता है। लेकिन अभी जो साउंड आ रहा है वो बहुत ही अलग तरीके का साउंड आ रहा है, जो कि फटा फटा सा आ रहा है, जो हमारा जब स्पीकर फटता है वैसा आवाज़ आ रहा है। तो चलिए इसके अंदर क्या प्रॉब्लम निकलता है देखते हैं। ओके।